अस्सलाम वालेकुम डियर कस्टमर्स। आज हमारे पास है लॉन में एक ब्यूटीफुल सा न्यू लग्जरी कलेक्शन। स्टार्ट करते हैं स्लिप से। प्योर बरीजे लॉन फैब्रिक पे है, चिकनकारी वर्क होगा, एम्ब्रॉयडरी मल्टी सीक्वेंस का काम है। फिनिशिंग चेक कर लें, स्लिप्स की कंप्लीट ओवरलुक। और ये स्लिप्स का कफ आ गया हैवी एम्ब्रॉयडरी शिफली वर्क के साथ। अच्छा, ये शर्ट दामन की डिटेल दिखाएंगे। एक बहुत ही खूबसूरत सा गोल दामन दिया हुआ है, फुल एम्ब्रॉयडरी वर्क के साथ होगा। और साथ ही दामन एक लेस दी हुई है कट वर्क डिज़ाइन पे, ठीक है। और ये इसकी शर्ट है, इस पे देखें शिफली वर्क का काम होगा एम्ब्रॉयडरी के साथ। एम्ब्रॉयडरी की नीटनेस चेक कर लें। टू टोन पे ये शर्ट होगी, फुल पीच और ऑफ वाइट के शेड पे। ये देख लें, अपर साइड पे भी वर्किंग चेक कर लें। लेंथ विड्थ काफ़ी दी हुई है, साइजिंग एक्स्ट्रा होगी। अच्छा, ये इसका दुपट्टा है, सॉफ्ट नेट फैब्रिक पे है, फुल एम्ब्रॉयडरी दुपट्टा होगा। इसकी विड्थ चौड़ाई और लंबाई काफ़ी दी हुई है दुपट्टे की, ठीक है। ये फुल दुपट्टे का व्यू। अच्छा, बैक है ये प्लेन लॉन पे, साथ ही प्लेन ट्राउज़र दे रहे। आर्टिकल कंप्लीट हुआ। थैंक यू सो मच।